Hello and welcome to yet another entertaining and exciting episode of Ek Mulaqat. You're with me, Florence, and today I am amongst all these beautiful musical instruments because our guest for today is an amazing personality from the world of music. A disciple of Ustad Ghulam Mustafa Khan and influenced by the music of Dr. Bhupen Hazarika, this girl from Assam is presently a melody queen from the Bhojpuri film and music industry. She is also a playback singer for Bollywood films in Mumbai these days, and she is popular for her amazing folk songs. Well, I am dying to meet this wonderful personality, but before that, I would like to show you a short audiovisual on her. Have a look. Kalpana Patwari is an Indian playback and folk singer, a graduate in English literature from Cotton College, Assam, and a Visharad in Indian classical music from Bhatkhande Music University, Lucknow, in 1996. Kalpana Patwari started performing on stage from the age of 4. Kalpana shot into fame when she participated in the reality television show Junoon Kuch Kar Dikhane Ka in 2008. Although she has many folk and popular songs to her credit, Bhojpuri music has been her most dedicated foray. Kalpana Patwari has worked extensively on the works of Bhikhari Thakur and has released an album commemorating his life and work. Patwari is the first Bhojpuri singer to present an age-old tradition of Khadi Birha tradition on international platforms. She has sung songs in different languages like Hindi, Marathi, Assamese, Bengali and Tamil. In fact, till now, she has sung in 30 different languages. Badnaam gale ke ek kale Badnaam gale ke एक कले आए जो शरीफों की बस्ती बदनाम गली की एक कले आए जो शरीफों की बस्ती बदनाम गली की एक कले आए जो शरीफों की बस्ती तब भाव शराफत का जाना तब भाव शराफत का जाना है पैमानों से भी सस्ती बदनाम गली की एक कली वाह बहुत खूब Dear friends, I'm very happy and proud to tell you today that I have with me the melody queen of Bhojpuri film industry and music industry, and she is from Assam, our very own Kalpana Patwari. Namaskar. Namaskar. Welcome to our show, Kalpana. And Kalpana, मैं आपको क्या बताऊँ? माशाल्लाह, आप इतनी खूबसूरत लग रही हैं इस मेखला सादर में. Thank you. और अभी-अभी जो आपने ये गीत गाया, आपका पता नहीं, जब भी मैं आपका कोई भी गाना सुनती हूँ, गीत सुनती हूँ, मेरे दिल को छू जाता है. And I don't know how to express it. Like मुझे मेरी आँखों में actually आँसू आ जाते हैं. I'm complimenting you. I'm just giving a compliment. ये दर्द आपके दिल में कैसे, मैंने इतना डर आपके गायकी में कैसे आया? नहीं, देखिए, गीत संगीत क्या है? अल्टीमेटली हर सब कुछ तो भाव ही है ना. सब कुछ जो आप हम लोग अभी बात कर रहे हैं, ये भी अल्टीमेटली इज इक्वल टू लास्ट में अच्छा लगा या बुरा लगा है, भाव है. सो ये जो गाना गाई, ये एक्चुअली एक मैथिली फिल्म से है और कोठे के ऊपर आधारित है. ये एक मुजरा है और अब वो माहौल बहुत नहीं रहा, लेकिन मुजरा जो सिंगिंग है, आई थिंक
फेमिना होने के नाते, नारी होने के नाते मुजरा में जो श्रृंगार है, जो ग्रेस, हाँ, जो ग्रेस है, सो उसको जीने का मौका मुझे एक एक गीत में मिलता है। तो मुजरे की बात आप कह रहे हैं, इसी से मेरे को याद आया कि जब मैंने आपको लास्ट टाइम फोन किया था, आप मुजफ्फरपुर की गलियों में कुछ रिसर्च कर रही थी, तो हमें इस बारे में कुछ बताएगी, आप वहाँ क्यों थी? मुजफ्फरपुर में मैं हमेशा सुनती हूँ कि वहाँ चतुर्भुज स्थान जो है वो बहुत ही विख्यात रेड लाइट एरिया है। और यूपी बिहार में एक प्रथा है, शादी में बाई जी की नाच होती है, अभी पहले से कम हुआ होगा लेकिन पहले से वो कल्चर रहा है, और हमेशा वो चतुर्भुज स्थान से ही सब लोग जाते हैं। तो मुझे मन में हमेशा ये रहा कि मुझे जानना है, समझना है। मैंने बहुत बातें सुनी कि वहां की जो बच्चे पैदा होते हुए बहुत सारे, लाइक मुझे नाजायज शब्द यूज करना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन हाँ कैसे समझाऊं मैं आपको, मैंने सुना था कि उन लोगों का स्कूल अलग है, वो समाज से क्यों अलग है, बहुत सारी मन में बातें उठ रही थी। तो मैंने इस बार डिसीजन लिया कि मैं अब जाऊंगी, देखूंगी क्या है। जब मैं गई, मुझे एक एक जो बुजुर्ग महिला है, मुझे फर्स्ट जो एक इम्प्रेशन रहा ना, मुझे एक लगा कि एवरी वुमन इज वेरी पावरफुल, वो किसी को केयर नहीं करती, ये एटीट्यूड मुझे पहले तो वो दिखा, इससे मुझे बहुत अच्छा लगा। जब मैंने उनको टच करने की कोशिश की शक्ति के थ्रू, मैंने ये बोला उन लोगों को कि जो जो बच्चियां है ना, घुंघरू जब बांध लेती है, क्या गजल गा रही थी, क्या क्या कर रही थी। तो मैंने बोला कि अरे इस पे तो प्रोफेशनल डांसर्स फेल है बॉलीवुड टैलेंट। तो मुझे लगा मुझे आपको यहां से मेन स्ट्रीम मंच पे लेके जाना है, आप क्यों नहीं जा सकती हो, आप यही क्यों रहोगे, आप वहां जा सकती हो, मैं कोई और क्या करे, आई डोंट नो। मेरे जो मंच होते हैं, छोटे बड़े जो भी मंच है, मेरे मंच पे मैं 10 मिनट का हिस्सा आपको दूंगी, आप आइए, हम एक साथ है, वी लव इच अदर, यही मेरा। बहुत खूब। कल्पना, आप बोरपेटा के एक छोटे से गांव में पैदा हुई थी और असम की ये छोटे से गांव की लड़की आज भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की एक मेलोडी क्वीन है। मैंने एक टेलीविजन शो में सुना था और देखा था, वहां कुछ ग्रेट पीपल कुछ आपके बारे में बात कर रहे थे और बोल रहे थे कि कल्पना के बगैर एक्चुअली भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री है ही नहीं, हो ही नहीं सकता। तो इतना आपको वरदान समझते हैं, आपका इतना कॉन्ट्रीब्यूशन है, तो आप हमें बताइए कि आपने भोजपुरी संगीत को ही क्यों चुना? मैंने नहीं चुना है एक्चुअली। मैं जैसे आपने बरपेटा का नाम लिया, हाँ, बरपेटा की एक सौरभोग अंचल है, वहाँ छोटी सी गांव में मेरी पैदाइश है। उसके बाद पापा मम्मी सब माँ देवता यहाँ पे आ गए, गुवाहाटी आ गए, तो हम भी आ गए और सपना देखा एक्चुअली। आई थिंक सपना देखना हर लड़की को बहुत जरूरी है। राइट। आपके फादर म्यूजिक वर्ल्ड को ही बिलोंग करते थे, वो आपके गुरु भी रहे, सो आप बचपन से ग्वालपारिया और कामरूपिया गीत आपने बहुत गाया है, सो इस फेज के बारे में भी हमें कुछ बताइए अपने बचपन के बारे में। मैं एक्चुअली 4 साल की उम्र की थी सिर्फ, जब मैं, मेरे पिता बिपिन पटवारी जी वो लोक गायक रहे आसाम के, तो उनके मंच में मैं जाया करती थी, मुझे भी लेके चलते थे और मुझे स्टूल पे खड़ा कर दिया जाता था कि दिखाई नहीं देते थे लोगों को। तो मैं, मेरा लाइफ में जो इंस्ट्रूमेंट पहले आया, तानपुरा बहुत बाद में आया, दोतारा एक इंस्ट्रूमेंट है, दोतारा को मैंने पहली बार जब सांस की तरह देखा, तो दोतारा मेरे जीवन में, तो दोतारा के प्रति, दोतारा का जो साउंड है अभी भी आम भारतवर्ष का एक साउंड लगता है मुझे, गरीबी का साउंड, यू नो, किसान का साउंड। सो दोतारा के लिए या फिर लोक संगीत के लिए, लोक साज के लिए मैं खास रिस्पेक्ट है दिल में। उसके बाद पापा ने बहुत कुछ ऐसे लोकगीत सिखाए और फिर इंडियन क्लासिकल म्यूजिक सीखी, फिर एक्चुअली हम यहाँ पर आपसे कुछ ग्वालपारिया या कामरूपिया संगीत का थोड़ा सुनना चाहते हैं, हमारे दर्शक। एक मेरा नेक्स्ट प्रोजेक्ट भी अभी आ रहा है, वही सब गीतों को मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, उल्टा देशेर पलटा कथा। ओके। ये असम बंगाल बांग्लादेश बॉर्डर की भाषा है। दीन दयाल करुणा महाय राम नारायण, दीन दयाल करुणा महाय राम नारायण, दीन दयाल करुणा महाय राम नारायण। हे उल्टे से पाता कथा उल्टे काते सुना, अरे उल्टे से पाता कथा उल्टे काते सुना, अरे हाहे ही आलोक है दे, अरे हाहे ही आलोक है दे, कुकुरे पारे दीमा दीना दयाल करुणा महाय राम नारायण, दीना दयाल करुणा महाय राम नारायण। ये मतलब एक देश की कल्पना है। आप अभी कामरूपिया ग्वालपुरिया गीत गा गा के आप बड़ी हुई, आपने बीए किया इंग्लिश लिटरेचर में कॉटन कॉलेज से, फिर
अब भोजपुर के जो हमारे भिखारी ठाकुर के संगीत में आपको ऐसा क्या माने खास बात नजर आई कि आपने उस उनके ऊपर इतना सीरियस सीरियस काम किया? सीरियस काम डाला एक्चुअली क्या है, असम में जब रही ना, असम में जैसे सचिन तेंदुलकर एक इंडियन कॉन्सियसनेस है, स्पोर्ट्स के बहाने पेट्रियोटिज्म को कनेक्ट करते हैं सचिन तेंदुलकर, ठीक उसी तरह से असम में भूपेन हजारिका इज अ कॉन्सियसनेस, एक सामूहिक कॉन्सियसनेस है। भूपेन हजारिका मेरे पापा खुद फैन थे और भूपेन हजारिका के एक एक गीत को एक एक स्कूल की तरह अध्ययन करना पड़ा पापा के चलते। लेकिन वो कितना अच्छा, पापा को मैं इसलिए थैंक्स बोलना चाहूंगी कि आप भूपेन हजारिका जी की हर गीत में ना एक आपको संग्राम दिखेगा, गरीबों के प्रति, मजबूर वर्ग के प्रति, जो एक वो मार्क्सवादी भावधारा से प्रेरित रहे राए, राए, राए। और वो ट्रेनिंग रह गया ना, भले ही मैं आगे मुंबई चले गई, बहुत कुछ गाई, आइटम सॉन्ग गाई, तो अल्टीमेटली जब मुझे बहुत स्टारडम मिला भोजपुरी में, लाखों लोग मुझे देखने के लिए मारपीट होता था, पुलिस लाठीचार्ज हो रहा है, ये सब माहौल, लाखों लोगों की भीड़ देखा मैंने, मतलब अजीब सा ये सब देखा मैंने, और मैं महसूस करती थी मैं कितनी खास हूँ, मतलब आई एम द चोजन वन एक्चुअली। हाँ, मतलब वो कुछ कुछ मोमेंट्स आता है ना लाइफ में कि आपको एहसास कराती है, और उसी के बीच भीड़ के बीच में खो गई वापस कि यहाँ कौन है भूपेन हजारिका? ओके, क्या बिहार में सिर्फ नौटंकी है, बिहार में सिर्फ छठ है, कोई सामाजिक क्रांति साहित्य में नहीं है? तो वो खोजते खोजते मैं भिखारी ठाकुर तक पहुंची। तीन नाम था मेरे पास, मैथिली लिटरेचर इज वेरी स्ट्रांग, हमारे गुरु श्रीमंत शंकरदेव और माधवदेव जी जो है ना, मिथिला के विद्यापति, कवि विद्यापति से बहुत प्रेरित रहे, जो ब्रजावली भाषा है वो मैथिली भाषा से प्रभावित है, और जब अचानक भिखारी ठाकुर को मैंने समझने की कोशिश की, उनकी रचनाओं में मैंने गबर घिचोर, विधवा बिलाप, बेटी बेचुआ, बेटियों को बेचा जाता था तब, आज से 60-70 ईयर्स पहले, बड़े बुजुर्ग लोगों के साथ 2 पैसे के लिए बाप अपने बेटी को बेच देता है, इन सब नाटकों को भिखारी ठाकुर ने लिखा, और उन्होंने भी जस्ट लाइक भूपेन हजारिका वो सिमिलर एंगल मुझे मिला कि थ्रू हिज आर्ट ही वॉज ट्राइंग टू लाइक समाज के जो कुसंस्कार है उसको परिवर्तन करने के लिए वो चाह रहे थे। भिखारी ठाकुर के अलावा और भी आपने बहुत फॉर्म्स उसमें गाए हैं, बहुत गाने, क्या क्या बोलते हैं, पूर्वी है पचरा है, नौटंकी है, छठ है, बोलबम, मैं बोलबम के गीत से फेमस हूँ, बिरहा में उत्तर प्रदेश यादव जो जदुवंश कृष्ण सोहर हाँ, बच्चे की पैदाइश पढ़ा था तो यू नो थोड़ा बहुत। सबसे अच्छा फॉर्म आपको कौन सा लगता है और हमारे दर्शकों के लिए? मुझे बहुत कुछ अच्छा लगता है, बहुत, जैसे छठ आप गाएंगे ना, छठ क्या है, सन इज द एकमात्र मूर्तमान भगवान, बाकी जो भी है एक कल्पना है, लाइक है कि नहीं, कि अल्लाह गॉड जो भी आप नाम दो, स्वरूप दो, उसको आपने देखा नहीं है, लेकिन सूरज एकमात्र सोर्स एनर्जी है जो दिखाई देता है हर सुबह। तो छठ में क्या है कि सूरज भगवान की पूजन होती है, सूरज से ऊर्जा लिया जाता है, तो जब छठ में मंच पे गाती हूँ तो उसको मैं महसूस करती हूँ, वो एक अलग हो गया दुनिया। फिर जब नौटंकी आता है, नौटंकी की जब मैं भी मन से कहीं चंचल हूँ ना, मैं भी एक, मुझे भी श्रृंगार पसंद है, परफॉर्मर आप जब भी गाने लगती हैं तो आई डोंट नो आपका एक डिफरेंट अवतार होता है जो देखने में ये ना बहुत माने अमेजिंग। ओके कल्पना, आपने भोजपुरी में इतने सारे गाने गाए, फिर आजकल तो आप बॉलीवुड फिल्म्स में भी गाना गा रही हैं एज अ प्लेबैक सिंगर, हम जरूर आपके बारे में पूछेंगे कि आप, आपकी मुंबई में आपकी जो ये सफर है ये कैसे शुरू हुआ, लेकिन उससे पहले हम चाहेंगे कि आपने जो ये हाल ही में लास्ट ईयर शायद अन्नू मलिक द्वारा, हाँ बेगम जान का एक गाना, वो आपको फोन करती हूँ तो वही गाना बज रहा था वो गाना मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज हमारे दर्शकों के लिए थोड़ा बेगम, और यही पर माय डियर फ्रेंड्स वी विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक एंड वी विल कम बैक टू यू वेरी सून, लेट्स लिसन टू। हो रे कहारो डोली उतारो, पल भर को ठहरो तो जरा, दिल से लगा के बस एक दफा वे देने दो गुड़िया को दुआ, तेरी बिंदिया निखर के चूड़िया बिखर के चुनरी में चहके, तेरा कजरा हो कारा कजरा हो प्यारा अंगना तेरा महके,
तेरा जियरा ये झूमे पियरा जो झूमे तन मन ये दम के तो ही आज ना है लाज न जाए वंग वंग ये चमके. Well, dear viewers, I'm sure you enjoyed the song. You are watching Ek Mulaqat. You're with me, Florence, and I am in conversation with the gorgeous melody queen from Assam, Kalpana Patowari. Kalpana, आपने अब तक करीब 18,000 से भी ज्यादा शायद गाने गा लिए. आपके 30 languages में आपने गाने गाए हैं. हजारों albums आपके निकल गए हैं. बोरपेटा में जन्म हुई एक लड़की, गुवाहाटी में पली बड़ी, आजकल भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की शान है, शाइनिंग स्टार है, और बॉलीवुड में भी आप इतना अच्छा काम कर रही हैं, तो आप हमें बताइए कि मुंबई में आपको पहला ब्रेक कैसे मिला था? जहाँ तक बॉम्बे पहुँचने की बात है, 2001 में मैं पहुंची हूँ, जनवरी, अभी मुझे याद है. बहुत ही खूबसूरत एक यात्रा, मुंबई सबको गले लगाती है, और मुंबई में ही मुझे वो तमाम जो आप लैंग्वेजेस की बात कर रहे हैं, 30 भाषा में अब तक रिकॉर्ड करने का मौका मुझे मुंबई, अगर मैं गुवाहाटी रह जाती तो कभी नहीं मिलता था वो मौका. मैं राजस्थानी फर्स्ट सॉन्ग वॉज इन इंग्लिश. ओके. या एंड कौन सा गाना था? रिमिक्सेस बहुत चलता था तब. एंड इट वॉज फ्रॉम द फिल्म, ओरिजिनली इट वॉज फ्रॉम द फिल्म जूली, बट लेटर व्हेन आई सैंग द नेम ऑफ द एल्बम वॉज उत्सव from Times Music. Okay. And in that album was also like just like an idol, Asha Bhosle ji was also there in that album. All right. So I can guess now. My heart is beating, keeps on repeating, I'm waiting for you. My love encloses a plot of roses, and when shall be then our next meeting? Cause love you, that time is fleeting. Lovely, sweet. Kalpana, 2008 में क्या जुनून कुछ कर दिखाने का टेलीविजन शो में, दर्शकों ने आपको माने बहुत ध्यान से देखा, आपके म्यूजिक को अप्रिशिएट किया, आपके सॉन्ग्स को अप्रिशिएट किया, घर घर में आपका नाम लिया जाने लगा, उस फेज के बारे में आप बताइए, उसके बाद आपको कैसे कैसे ऑफर्स मिले? अनुभव काफी अच्छा रहा. एंड उसके बाद ऑफकोर्स रीजनलिज्म, रीजनल भारतीयता जो है, इंडियननेस एक्चुअली मराठी बंगाली असमिया को छोड़ के इंडिया कुछ है नहीं. सो उस प्लेटफॉर्म में मुझे वो प्रूफ करने का मौका मिला कि अलग अलग बोली होते हुए भी हम भारतीयता है. ओके. कल्पना, कोक एमटीवी में भी आपको दर्शकों को ने देखा और बहुत सराहा. दैट वाज इन 2014 एंड 2015. यस. सो वो एक्सपीरियंस कैसा था, कितना चैलेंजिंग था, और उसमें आपने क्या क्या नया सीखा? जब मैं पहली बार गई, मैं राजस्थानी फोक गाई और असमिया बरपेटिया होली गाई. वो कमाल का एक्सपीरियंस रहा. अपने आप को मैं कौन हूं, मैं और एक कदम कहीं आगे बढ़ी, ये एहसास तो हुआ, लेकिन मन में कहीं ना कहीं एक अफसोस था. हमेशा क्या होता है ना, भोजपुरी म्यूजिक इज ऑलवेज यू नो लाइक अ लिटिल डिग्रेडेड, जो होना चाहिए. जैसे कि कबीर हमारे भोजपुरी साहित्य के लोक कवि है, आदि कवि है कबीर, दुनिया भर में उनको गाया जाता है, लेकिन लोगों को ये पता नहीं है कि ये भोजपुरी साहित्य के आदि कवि है, समझ गया ना. तो मन में भोजपुरी गायिका होने के नाते एक जो अस्तित्व है मेरा भोजपुरी, मन में हमेशा एक लगता था कि वो भोजपुरी क्यों नहीं है कोक स्टूडियो में. बट उसके अगले साल ही वो सपना मेरा पूरा हुआ और मैं खड़ी बिरहा, बिरहा इज अ टिपिकल भोजपुरी फोक फॉर्म, और खड़ी बिरहा एक्सटिंक्ट है, अभी सब्जेक्ट जो है एक्सटिंक्ट है. टू टू लाइंस की कपलेट्स में एक कहानी बोला जाता है. Well, कल्पना, आपने बॉलीवुड में इतने सारे फिल्म्स में आज तक गाना गाया, इनफैक्ट मैंने आपका गंदी बात भी सुना है, काफी सारे हिट सॉन्ग्स आपने दिए हैं, तो प्रीतम जी के साथ आपने गाना गाया, अनु मलिक जी के साथ गाया, सो किन म्यूजिक डायरेक्टर के साथ काम करके आपको सबसे अच्छा लगा बॉलीवुड में? रविंद्र जैन जी के साथ मैंने बहुत काम किया. Okay, okay. और दद्दू के साथ हमेशा वो दिमाग में जाते वक्त ही रहा कि पता नहीं कौन सा टफ सॉन्ग मिलेगा, क्योंकि रविंद्र जैन मतलब कौन दिशा में लेके चला रे बटो, या फिर एक राधा एक मीरा, और कितने सारे सॉन्ग्स हैं, कितने टफ टफ कंपोजिशंस उनके. सो दद्दू को मैं बहुत याद करती हूँ, और इंटरेस्टिंगली उनका मौत होने से पहले उनका लास्ट सॉन्ग मेरे हिस्से में था. Okay. उनके लास्ट सॉन्ग मैं गाई भोजपुरी फिल्म के लिए. Okay.
बाकी प्रीतम दा और अनु मलिक जी, ऑफ कोर्स प्रीतम दा के साथ मैं जितने भी गाए मैक्सिमम तड़क भड़क आइटम सॉन्ग्स ही गाए, गंदी बात उनका है, आइला रे आइला वो उनका था। तो आजकल अभी आपके आगे आप क्या काम कर रही है, आपके फ्यूचर प्लान्स क्या है? बहुत सारे काम करने को बाकी है एक्चुअली। बॉलीवुड इज नॉट लाइक, मेरा जो लक्ष्य है वो बॉलीवुड नहीं है अब। मेरा लक्ष्य, जैसे आपने बोला कि हमारे जो यहाँ बहुत सारे विलुप्त प्राय जो चीजें हैं, एक्सटिंक्ट हो रहे हैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स। अभी मैं बोरो, जो हमारे असम के बोरो जनगोष्ठी है, उनकी जो बाथो बाथोइज्म जो है, बाथो खैराई पूजा होते हैं, उनकी स्पिरिचुअल बिलीफ के ऊपर भी इर्द गिर्द म्यूजिक घूमता है, तो वो सब मैं आर्काइव करने की कोशिश कर रही हूँ। मीन्स आर्काइव इज वेरी इम्पोर्टेंट। बहुत अच्छा काम कर रही है कल्पना। सो हमारे व्यूअर्स को आपके बारे में और भी बहुत कुछ जानना है, तो जाते जाते हम आपके साथ एक रैपिड फायर राउंड खेलना चाहते हैं। आर यू रेडी? इट्स अ फन गेम, आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर जल्दी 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 देना है। यही मुश्किल है। एंड यू विल आल्सो गेट मार्क्स, आपको नंबर भी मिलेंगे। तो आप तैयार हो जाइए, आपका टाइम शुरू होता है अब। शुरू करें? ओके। आप रियाज हर रोज करती हैं, कभी कभी या कभी नहीं? कभी कभी। ऑल राइट, ऑनेस्ट आंसर। आपकी फेवरेट बॉलीवुड फीमेल सिंगर कौन है? लता मंगेशकर। ग्रेट। भोजपुरी में आई लव यू को कैसे कहते हैं? हमरा के तुमरा से प्यार बा। ओ वाह, आई लव यू टू। ओके, अपने दोनों बेटों को इस शो के जरिए आप क्या कहना चाहेंगे? ओ माय गॉड, अरस्तु एंड अरश्मित, भूपेन हजारिका और भिखारी ठाकुर जी के कदम पे चलना है, याद रखना। ओ वाह, वो लोग तो काफी सीरियसली ले रहे होंगे इस बात को। आई एम श्योर दे आर टेकिंग इट वेरी सीरियसली। ओके, एक सिंगर को कौन सी चीज नहीं खानी चाहिए? ठंडा। ऑफ कोर्स। आप नहीं पीती हैं? बिल्कुल मैं पीती हूँ। ओके, जब जब पीती हूँ तो प्रॉब्लम होती है। ओके, योर आइडिया ऑफ रोमांस? पैशनेट। पैशनेट, ऑलराइट। गुवाहाटी शहर में आपका सबसे बड़ा, मैंने सबसे फेवरेट प्लेस कौन सा है हैंग आउट स्पॉट? अब तो मायके जाने को मन होता है हैंगराबाड़ी। Okay. शादी के बाद, बच्चा होने के बाद, हर किसी को लाइक दैट प्लेस, होल गुवाहाटी, कॉटन कॉलेज एरिया, दिघोली पुखरी। You love all these places. All right, अगर कल्पना को ढूंढना हो तो वहाँ फैंस आपके जा सकते हैं, राइट? तो मुंबई की कौन सी बात आपको सबसे ज्यादा पसंद है? मुंबई सबको गले लगाता है, कोई किसी को डिस्टर्ब नहीं करता, स्पेस देता है, लेकिन आप अगर मुसीबत में आए, हर कोई चारों तरफ से दौड़ के आके आपको हेल्प करेगा, ये है मुंबई। ग्रेट, ऑलराइट। अपने पेरेंट्स एंड सिस्टर्स को यहाँ से आप क्या कहना चाहेंगे? एकदम सिंपली अगर बोलूं, मैं धन्यवाद और थैंक्स के अलावा और क्या कह सकती हूँ। मैं ये ऋण तो कभी उतार नहीं पाऊंगी, ये मैं ऋणी हूँ। ब्यूटिफुल, ऑलराइट। एंड लास्टली कल्पना, अ सॉन्ग दैट डिस्क्राइब्स यू, हमारे दर्शक आपसे कुछ सुनने के लिए फिर बेताब है। ये सॉन्ग एक्चुअली कॉमनवेल्थ गेम्स में भाग लेने से पहले पहले एक थीम सॉन्ग की तरह हम लोगों ने बनाया था, और क्योंकि मैं गंगा और ब्रह्मपुत्र की दोनों धाराओं को मैं एक तरह की सांस्कृतिक सेतु मानती हूँ अपने आप को, सो ये गाना आई थिंक मुझे डिस्क्राइब करती है थोड़ा बहुत। कल निश्चल बहती रहे नदी की धारा। Well, dear viewers, that was the famous and very popular, talented, versatile Indian playback and folk singer Kalpana Patowari for you from Assam. I hope you enjoyed this conversation. Till then, please take good care of yourselves. For now, this is your host Florence saying goodbye to you. Keep smiling and stay musical. ब्रह्मपुत्र की लहरे हो या गंगा गोदावरी, गूंजे नभ में मधुर सर तुम्हारा, लोक रंग की मोती बन जगत के गले हार में, सजो बन के हिमालय हम।